मोहब्बत इम्तहान भी लेती है बसमी असलम्लैक्म व्यूवर्स आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही मुफीद साबित होगी अगर इसको आप पूरा देखेंगे लाखों करोड़ों सलाम उस नबी बरहक पर जो तमाम जहानों के लिए रहमत लालामिन बनकर आए बेशक मोहम्मद अरबी ने फ़रमाया मेरे तमाम सहाबा सितारों की मानद हैं ताबिंद रोशन और तमाम सहाबा इक्राम ने इस्लाम के लिए असीम तरीन कुर्बानियाँ दी जिन सहाब रसूल की कुर्बानी को मैं आपके सामने पेश कर रही हूँ वो हैं हज़रत मूसभ बिन उमेर और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको और टाइटल का भी अंदाज़ा होगा मोहब्बत इम्तहान भी लेती है हज़रत मोहम्मद सल्ला वसम ने फरमाया मूसभ मेरी उम्मत के यूसफ़ वो मौस जो मम वो मूस जो हम शक्ल रसूल वो मूस जो मदीना के आलिम हज़रत मूसब की कबल अज इस्लाम ज़िंदगी मुलाहजा कीजिए आप अरब के कबीले के सरदार के अकलौते बेटे थे उस वक्त पूरे अरब में कोई हजरत मूसब बिन उमर का किसी भी लिहाज से हम पला ना था मूसभ खुशकुफार खुश पोशाक खुश मंजर खुश बयान खुश इलहान नहायत ही पाखीज़ा और नफीस इंसान थे अपना रोज़मर का वक्त बनाओ सिंगार में गुजारते आप जो लिबास पहनते वो एक रवायत के मुताबिक शाम और एक रवायत के मुताबिक शमन से तैयार होकर आता और वो लिबास नहायत ही कीमती रेशमी धागों मोतियों और नगीनों से जड़ा होता आप जो लिबास और जूता एक बार जेब तन करते वालिदैन दोबारा करने की हरगिज इजाज़त ना देते एक रवायत के मुताबिक आपका लिबास मुअत्तर होता आप उमदा खुशबू इस्तेमाल करते आप जब गुजरते तो दो मोहल्लों तक खुशबू महसूस होती और लोगों को पता चलता कि यहाँ से मुसब गुजरे हैं गले, मक्का की गलियां भी महक उठती आप जो बालों का स्टाइल बनाते अरब के नौजवानों के लिए काबिल तकलीद होता पूरे अरब में आपके हस्न जमाल के चर्चे थे अरब में जो ज़्यादा मालदार होता वो इतना ही लंबा लिबास से बतन करता और आपका लिबास इस कदर लंबा और भारी होता कि उसको उठाने के लिए चार चार गुलाम हर वक्त आपके साथ होते कबीले के सरदार के अकलौते बेटे होने की वजह से हज़रत मूसफ़ बिन उमर इंतहाई पुरसाइश और पुरुत्फ ज़िंदगी गुजार रहे थे हर वक्त शाही सवारी आपके लिए तैयार रहती आपकी वालदा आपसे बेपना मोहब्बत करती थीं आपका दस्तरखान नहायत उमदा और अनवाहो अकसाम के लजीज लजीज खानों से सजा कर पेश करतीं आपत ही नफीस इंसान थे आपकी परवरिश भी बहुत ही नम और नाच से की गई अरब कबाइल के बड़े बड़े सरदार अपनी हसीनों जमील दो शीज़ाओं के पैगाम भिजवाते लेकिन हजरत मूसभ बिन उमेर की अभी तक किसी से कोई नस्बत तय ना पाई थी यह तो मुख्तसा हजरत मूस बिन उमेर की कबल अज इस्लाम जिंदगी है आइए अब करबूल इस्लाम को सुनिए एक दिन मूसभ बिन उमेर जबकि एक रवायत के मुताबिक इनकी उम्र 16 या 18 बरस थी बारगाह रिसालत में हाजिर हुए और कहा या रसूल्ला अल्लाह की कसम मुझे आपसे मोहब्बत है आप अलैहि व आल वसम ने फ़रमाया देख मूसब तू क्या कह रहा है तीन मरतबा यही कहा तो आप अलैहि व आल वसम ने फ़रमाया अगर तुम्हें मुझसे मोहब्बत है तो मेरी मोहब्बत इम्तहान भी लेती है तो फिर ए मुस तू तैयार हो जा फ़कर भूख प्यास तंगदस्ती तकालीफ़ आजमायश मुसीबतों और दुखों के लिए लेकिन उस चेरा व दुहा के सामने ये सब तकलीफ़ें हिश थीं मूसभ मुस्कुराए तो मोहम्मद अरबी ने आपको कलमा पढ़ाया आपने कबूल इस्लाम को अपने घर वालों से छुपाया उसकी दो वजूहत थीं। एक तो आपकी वालिदा आपसे बेपनाह मोहब्बत करती और वो बदतरीन काफिरा और मुशरिका थीं। दूसरा आप अपने माल से अपने गरीब मुसलमान भाइयों की मदद करते थे लेकिन एक रात हजरत बिन उमेर बारगाह खुदावंदी में इबादत में मशहूल थे कि किसी ने आपको देख लिया और आपकी वालिदा को ख़बर दी बस अब मुश्किलों का ना ख़त्म होने वाला दौर शुरू हो गया आप सुनिए मोहब्बत ने कैसे कैसे इम्तहान लिए नबी की उम्मत के यूसफ़ से आप पर तकलीफ़ों और मुसीबतों के पहाड़ तोड़ दिए गए रस्सीों से जुदोकूब किया गया हर अजियत देने के लिए हर हर हरबा इस्तेमाल किया गया फिर आपकी वालदा ने कहा मैंने मूसब की परवरिश की है मैंने भी अपना एक तरीका आजमाना है तो आपकी वालिदा ने कहा असब अगर तू अपने दिन से पीछे ना हटा तो सुन अ बेटा ना मैं कुछ खाऊंगी ना मैं पीऊंगी अब माँ और बेटे की मोहब्बत थी आपने कहा मैं जिस पर ईमान ले आया मैंने जिससे मोहब्बत की है उनकी मोहब्बत के सामने आपकी तकलीफ़ कुछ नहीं आपकी वाल, वालिद की वफ़ात के बाद कबीले का सरदार आपका चचा था जो बदतरीन मशरक था कहने लगा जो तुम पुर पुरासाइश और अयाशी की ज़िंदगी गुजार रहे हो ये भी तुम्हारे इस मशरक बाप की देन है अगर तुम अपने दीन से पीछे नहीं हटते तो इन सब से दस्बरदार हो जाओ उनका ख्याल था जो मूसभ इतने शहाना ज़िंदगी गुजार रहे हैं वो ये सूबतें क्यों कर बर्दाश्त करेंगे मगर जब हजरत मूसअ बिन उमेर सब कुछ छोड़ कर जाने लगे तो भरे मजमे में चचा ने पीछे से आवाज़ दी और कहा सुन ए मूसभ ये जो लिबास फ़ाखरा तू ने जेब तन किया हुआ है ये भी तेरे मशरक बाप का है गर्ज़ का बिन उमैर को भरे मजमे में बढ़ना कर दिया गया और एक कोठरी में बंद कर दिया गया कई रोज़ तक मूसभ भूखे प्यासे उस कोठरी में बंद रहे वो माँ जिसके दिल का करार मूसब थे उसकी मोहब्बतें नफ़रतों में बदल गईं ज़रा रहम ना किया अपने इकलौते बेटे पर एक दिन उनके घर की एक लोड्री के दिल में अल्लाह ने रहम पैदा कर दिया और उस लोन्डरी ने किसी तरह खजूर का एक बड़ा तना किसी अंदर डाल कोठरी के अंदर डाल दिया बिन उमर उस पत्ते से सतर ढाँप कर बारगा रसालत में हाज़िर हुए तो आप सल्लल्लाहु आलिहि वसल्लम अपनी नशत से उठकर आगे बढ़े और बिन उमर को गले लगा लिया वो मूस जिनका लिबास शाम यमन से तैयार होता था उसको उठाने के लिए चार चार गुलाम दरकार होते थे जो शाही सवारी पर सवार होकर मक्के की गलियों से गुजरते तो उनको देखने के लिए लोग बाहर आ जाते ऐसी शहाना अंदाजे ज़िंदगी गुजारी हर कोई देखता रह जाता आज दीन इस्लाम को कबूल करने के बाद जब खजूर के पत्ते से सतर को ठामपे बारगा रिसालत में हाज़िर हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि ने फरमाया देखो मेरे मूसब ने इस्लाम का कितना उमदा लिबास पहना है फिर आप बारह रिसालत में रहने लगे जूह कोई आयत या सूरत नाजिल होती तो फौरन हिफ्ज़ कर लेते वो मूसब जिनके लिए नुआ अकसाम के खानों से दस्तरखान सजाए जाते थे आज बगल में खजा का एक छोटा सा टुकड़ा दबाए हुए हाजिर हुए आप हज़रत मूस बिन उमैर ने उस ग़ज़ा के छोटे से टुकड़े पर तीस दिन गुजारे मक्का से हबशा के लिए जब पहली हिजरत हुई तो बिन उमैर भी उनमें शामिल थे हबशा में बहुत से लोगों ने कबूल इस्लाम मूस बिन उमैर के हाथ पर किया और एक रवायत के मुताबिक एक साल बाद मसभ बिन उमेर ने सत्तर मुसलमान लाकर आगोश रसालत में डाल दिए एक दिन मोहम्मद अरबी ने देखा कि मूसफ़ एक कंबल या चादर से आधे जिस्म को ठापे हुए हैं जो कि जगह जगह से पैवंद सदा है तो आप सल्हुआ वसलम आप दीदा हो गए कि मेरी मोहब्बत ने मेरे मूसफ़ का क्या हाल किया है जब मूसा मूसब बिन उमैर मक्का में रहने लगे और हबशा में मुसलमानों की तादाद बढ़ने लगी तो हबशा के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने दरख्वा की कि कोई मुअल्लिम भेजा जाए जो उनको कुरान और दीन का इल्म सिखाए आप वसल्लम ने हज़रत मूसअ बिन उमेर का इंतखाब किया हज़रत बिन उमर जब हबशा रवानगी के लिए बारगाह रिसालत में आए आपने जगह जगह से पैवंद लगा हुआ लिबास पहना हुआ था वो मूसब जिनका लिबास कीमती रेशमी धागे और मोतियों और नगीनों से जड़ा होता था आज उसको कांटों से जोड़ा हुआ था सुई और धागा तक मैसर ना था लिबास को सीने के लिए बार बार बताने का मकसद सिर्फ़ आपके दिल में दीन इस्लाम की मोहब्बत को और ज़्यादा मजबूत करना है हज़रत मूसब बिन उमेर के हाथ पर बहुत से लोग मशरफ़ बा इस्लाम हुए और उनमें एक कबीला दायरा इस्लाम में दाखिल हुआ उस कबीले का सरदार उस बिन हजर नामी था जिसकी एक अलग से वीडियो होगी जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि व सलील वसम मदीना में तशरीफ़ फरमा थे तो मूसभ मक्का में मुकीम थे एक दिन बारगाह रिसालत में हाजिर होने के लिए मदीना तशरीफ़ लाए हजूर करम सलील असम अपने हजरत में तशरीफ़ फरमा थे वो मूसभ जिनका पूरे अरब में किसी भी लिहाज से कोई भी हम पला ना था जिनके ये हर तरह जिनका लिबास पहनने की हर कोई ख्वाहिश तो कर सकता था लेकिन पहन ना सकता था वो मूसब जिनकी नरम व नाजिक जल्द और ख़ूबसूरती की मिसालें दी जाती थी जिनके सुख व सफ़ेद गालों पर शायरी की जाती थी जिनके हसन व जमाल के किस्से हर अरब के जबानों आम पर होते थे आज इस हाल में तशरीफ़ लाए कि उनके सतर पर एक महीने की पावंद जदा खाल थी नकाहत की वजह से सुरख व लाल गाल पीले ज़रद थे एक रवायत के मुताबिक साहबा इक्राम ने जब हजरत मूसभ बिन उमेर का ये हाल देखा तो उनकी चीखें निकल गईं चीखों पुकार को सुनकर नबी करीम अलीही वा अलीही अपने हुज़रे से बाहर आए तो मूसभ बिन उमैर को देखकर सरों के तार रोने लगे और फरमाया खुदा की कसम जिसकी है कुदरत में मेरी जान है ये वो मूसब, जिसे मैंने शहाना अंदाज़े ज़िंदगी गुजारते देखा जिसकी शान शोकत के चर्चे हर खासो आम की जुबान पर होते थे ये वो मूसब, जिनकी नरमो नाजिक जल्द और हसनों जमाल और हया को देख कर मैंने अपनी उम्म का यूसुफ कहा आज इनकी ये हालत इनकी ये हालत है खुदरी जल्द और अटे बाल देखकर मोहम्मद सल्हु रोए फिर आप सला वसम ने फ़रमाया ए लोगो मूँस का चेहरा ना देखो इसके दिल को देखो जिसे अल्लाह ने नूर ईमान से मनवर कर दिया है उसको दौलत ईमान से माला माल कर दिया है जैसा कि शुर असर में अल्लाह ताला ने फरमाया व तोास बिल्क के व तोास बिसब्र जिन जिन लोगों को हक की नसीहत की और इस्तकामत पर इस्तकामत से इस पर रहे ओहद में हजरत मूस बिन उमैर अलम दिया गया आपने दहाने हाथ में अलम था और सिर्फ एक चादर सतर ढांप एक सिर्फ एक चादर से सतर ढांपा हुआ था और ऊपर का जिस्म बढ़ना था इस्लाम की गुरबत और मूसभ की कुर्बानी जब दहाना हाथ कट गया तो बाएं हाथ से सेलम पकड़ा जब बायां हाथ भी कट गया तो दोनों शानों से अलम को संभाल लिया लेकिन इस्लाम के उस अलम को ज़मीन पर न गिरने दिया आप पर बेपनाह नेज़ों और तलवारों के वार किए गए उनको शहीद कर दिया गया आप हम शक्ल रसूल थे बाद सहाबा इक्राम समझे कि रसूल सल्हु वसल्लम शहीद हो गए हैं लेकिन जब जंग ख़त्म हुई और शहदा के लाशें इकट्ठे किए गए तो पता चला कि ये बिन उमर शहीद हुए हैं एक रवायत के मुताबिक कोई बिन उमेर के लिए कफ़न लाया तो उनकी मुश्र्का वाह ने वो भी छीन लिया वहद में हजूर अकरम तो सल वसम के चचा हज़रत हमज़ा भी शहीद हुए तो हजूर अकरम की पुी हजरत हफ् अपने भाई के लिए कफ़न लाईं हजरक सल वसम ने फरमाया हजरत हमज़ा और हजरत मूसभ को एक ही कब्र में दफन किया जाए चूंकि शहीद को उसी के लिबास में दफन किया जाता है लेकिन मूसभिन उमेर के जिसम पर सिर्फ़ एक ही चादर थी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वालेहि वसल्लम को मालूम हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वालेहि वसल्लम ने फरमाया मेरी पुफी जो दो चादरें लाई हैं उनमें से एक मूसब को दी जाए वो जिनका लिबास इस कदर लंबा और भारी होता था जिसको उठाने के लिए चार चार गुलाम दरकार होते थे आज कफन में जो चादर मिली वो इस कदर छोटी थी कि सर ढामते तो पाँव नंगे हो जाते और पाँव ढामते तो सर नंगा हो जाता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि सल वसल्लम ने कहा इनके चेहरे को ठॉप दिया जाए पाँव पर घास फूस डाल दी जाए और अरब के कबीले के सरदार के उतलौते बेटे और मोहम्मद सल्ला वसम के उम्मत के यूसफ़ को उनके चचा के साथ एक ही क़र अतर में दफन किया गया वो इम्तहान तो ख़त्म हो गए मगर मोहब्बत आज भी ज़िंदा है अल्लाह ताला हमें और हमारी नस्लों को दीन इस्लाम पर चलने और अशिक रसूल बनने की तोफ़ीकता फ़रमाए